आज कुछ राइड्स और ग्रीनरीज दिखाएंगे। 30 किलोमीटर की है कि हमने हेलो एवरीवन, 30 किलोमीटर्स यानी 30 किलोमीटर की राइड के बाद बेंगलोर के किसी एक कोने से स्वागत है आपका अभानिता ब्लॉग्स में। वीडियो थोड़ी लेट से आ रही है और इसका कारण ये था कि पिछले कुछ सप्ताह काफ़ी व्यस्तता थी वर्क वाइज। हमारी यूएस की टीम में ऑलमोस्ट सभी लोग हेलोवीन और थैंक्स गिविंग की छुट्टियों पे थे और इस वजह से इंडिया टीम या नॉन यूएस टीम पे थोड़ा लोड था। ये एक कारण था कि वीडियो पिछले कुछ दिनों में नहीं आई। तो आज हम लिए चलते हैं आपको आज के टूर पे। आज कुछ राइड्स और ग्रीनरीज दिखाएंगे और साथ में एक क्वेश्चन एड्रेस करेंगे, एक इम्पॉर्टेंट इशू एड्रेस करेंगे जो किसी सब्सक्राइबर ने पूछा है। तो जो इशू है सबसे पहले या जो क्वेश्चन है जो सब्सक्राइबर ने हमसे पूछा है वो ये है कि जब वो अपनी साइकिल को 5th गियर रियर और 2nd गियर फ्रंट पे डालते हैं और जब वो राइड करते हैं तो उनकी बाइक से नॉइज़ आती है। क्या ये नॉइज़ कॉमन है या ये बाइक स्पेसिफिक प्रॉब्लम है या एक जेनरिक या कॉमन प्रॉब्लम है? तो इस चीज़ को हम आज एड्रेस करेंगे, देखेंगे कि एक्चुअली इशू क्या है, वाकई कोई इशू भी है या ये बाइक स्पेसिफिक इशू है। तो आप नोटिस करेंगे कि बाइक अभी यहाँ 5th गियर में है और यहाँ 2nd गियर में है। इस तरह जब आप क्रैंक साइड में देखेंगे तो 1 2 3 सो आप यहाँ पे 2nd गियर में देख सकते हैं। एंड इधर से ये दिस इज फर्स्ट, 2nd, 3rd, 4th, 5th, 6th एंड 7th, 6th और 5th यहाँ पे 5th गियर में है। सो द क्वेश्चन इज कि क्या इन गियर कॉम्बिनेशंस में रखने पे क्या कोई ख़ास वजह हो सकती है या कुछ ख़ास वजह हो सकती है यहाँ से नॉइज़ आने की? तो देखिए ये जो एक सेक्शन है जो हर ऑलमोस्ट बाइक में रहता है, बेसिकली ये चेन गार्ड है। ऐसे चेन को गार्ड करता है, रेगुलेट करता है कि आगे पीछे ना हो और ये गियर को शिफ्ट करने में हेल्प करता है। कई बार क्या होता है, जैसे अभी आप नोटिस करेंगे कि थोड़ा सा ये लूज़ है, कई बार ये लूज़ होता है। तो जैसे ही, हालांकि कोई रीज़न नहीं है, लेकिन जैसे ही आप 2nd गियर में डालते होंगे हो सकता है कि ये वाला हिस्सा आपका जो है वो थोड़ा टेढ़ा हो किसी वजह से, क्योंकि 1st गियर में आप बोल रहे हैं कि कोई इशू नहीं है, इसका मतलब इधर टच नहीं हो रहा। 2nd गियर में हो सकता है कि शिफ्ट करने के बाद ये कुछ इशू आपको दिखती हो। तो हमने देखा कि इस गियर सिस्टम में अगर हम गियर को 5th और 2nd में ले गए, वहाँ पे हमें कुछ ख़ास इश्यूज नहीं दिखे। अब मैं आपको एक बार बाइक राइड करके दिखाता हूँ कि क्या 5th और 7th गियर में रखने पे कोई ख़ास इशू आपको दिख रहा है। तो आप नोटिस करेंगे कि हमने 5th और 7th गियर में रखा है साइकिल को और अभी हम राइड करने की कोशिश कर रहे हैं। मैं कोशिश कर रहा हूँ राइड करते हुए आपको दिखाऊं।
और आप नोटिस करेंगे कि कोई आवाज़ या कोई नॉइज़ ऐसी हमें नहीं दिख रही है और ये बाइक स्मूथली चल रही है। हमने उन्हीं गियर कॉम्बिनेशंस में अपनी बाइक को रखा, फिफ्थ रियर और सेकंड फ्रंट पे। फिर हमें नॉइज़ कोई नहीं दिख रही है। हो सकता है कि हमारे उन सब्सक्राइबर या जिन्होंने क्वेश्चन पूछा है उनकी बाइक में स्पेसिफिकली जो गियर शिफ्टर है, उन गियर शिफ्टर में थोड़ा वो हो सकता है कि कोई इश्यू हो या वो टेढ़ा हो गया हो, और जिस वजह से जब वो फिफ्थ और सेकंड गियर कॉम्बिनेशन में बाइक चला रहे हों इसलिए उनको नॉइज़ आ रही हो। सो होप आपको ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी होगी और आपने इसे पसंद किया होगा। इसी तरह की हम इन्फॉर्मेटिव और रियल टाइम वीडियोस अपने ब्लॉग्स पे लाते हैं, आपके क्वेश्चंस को एड्रेस करते हैं और नई जगहों पे आपको ले चलते हैं, दिखाते हैं, स्पेशली बेंगलोर एंड अराउंड। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो आप इसे लाइक करें, सब्सक्राइब कर लें अगर आपने नहीं किया है तो, बेल आइकन ज़रूर प्रेस करें ताकि आने वाले वीडियोस की नोटिफिकेशंस आप तक पहुंचती रहे। तब तक के लिए, नए वीडियो के आने तक के लिए बाय बाय, स्टे हेल्दी।